बच्चों, कैसे हो आप सब। आज के वीडियो में हम देखेंगे कंस्ट्रक्शन व्हीकल्स, निर्माण वाहनों के नाम। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा, लाइक शेयर सब्सक्राइब करिए। ये है बच्चों बुलडोजर। बुलडोजर को हिंदी में बुलडोजर कहते हैं। बुलडोजर यानी कि बुलडोजर। नेक्स्ट है बच्चों बैकहो लोडर, जिसको हिंदी में कहते हैं खुदाई और लोडर मशीन। बैकहो लोडर यानी कि खुदाई और लोडर मशीन। नेक्स्ट है बच्चों डंप ट्रक। डंप ट्रक को हिंदी में कहते हैं मलबा ढोने वाला ट्रक। डंप ट्रक यानी कि मलबा ढोने वाला ट्रक। नेक्स्ट है बच्चों रोड रोलर, जिसको हिंदी में कहते हैं सड़क समतल करने वाला रोलर। रोड रोलर यानी कि सड़क समतल करने वाला रोलर। नेक्स्ट है बच्चों एक्सकवेटर, जिसको हिंदी में कहते हैं खुदाई करने वाली बड़ी मशीन। एक्सकवेटर यानी कि खुदाई करने वाली बड़ी मशीन। ये है बच्चों ग्रेडर, जिसको हिंदी में कहते हैं समी तरल करने वाली मशीन। ग्रेडर यानी कि समी तरल करने वाली मशीन। ये है बच्चों कंक्रीट मिक्सर ट्रक, जिसको हिंदी में कहते हैं सीमेंट मिलाने वाला ट्रक। कंक्रीट मिक्सर ट्रक यानी कि सीमेंट मिलाने वाला ट्रक। ये है बच्चों टावर क्रेन, जिसको हिंदी में कहते हैं ऊंची क्रेन। टावर क्रेन यानी कि ऊंची क्रेन। नेक्स्ट है फोर्कलिफ्ट, जिसको हिंदी में कहते हैं सामान उठाने वाली छोटी मशीन। फोर्कलिफ्ट यानी कि सामान उठाने वाली छोटी मशीन। ये है बच्चों पेवर मशीन, जिसको हिंदी में कहते हैं सड़क बिछाने वाली मशीन। पेवर मशीन यानी कि सड़क पे तार बिछाने वाली मशीन। ये है बच्चों स्किड स्टीर लोडर, जिसको हिंदी में कहते हैं छोटा लोडर। स्किड स्टीर लोडर यानी कि छोटा लोडर। ये है बच्चों ट्रेंचर, जिसको हिंदी में कहते हैं खाई खोदने वाली मशीन। ट्रेंचर यानी कि खाई खोदने वाली मशीन। ये है बच्चों टेली हैंडलर। टेली हैंडलर को हिंदी में टेली हैंडलर कहते हैं। टेली हैंडलर यानी कि टेली हैंडलर। ये है बच्चों स्क्रैपर। स्क्रैपर को हिंदी में स्क्रैपर कहते हैं। स्क्रैपर यानी कि स्क्रैपर। ये है बच्चों क्रॉलर क्रेन। क्रॉलर क्रेन को हिंदी में कहते हैं रेंगती क्रेन। क्रॉलर क्रेन यानी कि रेंगती क्रेन। ये है बच्चों एसफॉल्ट डिस्ट्रीब्यूटर, जिसको हिंदी में कहते हैं तारकोल बिछाने वाली मशीन। एसफॉल्ट डिस्ट्रीब्यूटर यानी कि तारकोल बिछाने वाली मशीन। ये है बच्चों टनल बोरिंग मशीन, जिसको हिंदी में कहते हैं सुरंग बनाने वाली मशीन। टनल बोरिंग मशीन यानी कि सुरंग बनाने वाली मशीन। ये है बच्चों कंक्रीट पंप, जिसको हिंदी में कहते हैं कंक्रीट पंप। कंक्रीट पंप यानी कि कंक्रीट पंप। ये है बच्चों पिकअप ट्रक, जिसको हिंदी में कहते हैं छोटा सामान ढोने वाला ट्रक। पिकअप ट्रक यानी कि छोटा सामान ढोने वाला ट्रक। यह है बच्चों ब्रेकर मशीन, जिसको हिंदी में कहते हैं तोड़ने वाली मशीन। ब्रेकर मशीन यानी कि तोड़ने वाली मशीन। थैंक यू फॉर वॉचिंग। प्लीज लाइक सब्सक्राइब। मिलते हैं अगले वीडियो में। बाय बच्चों।